तो दोस्तों, एक ऐसा जीव है जिसका एक दिन में 90 किलो वजन बढ़ता है। क्या आपने कभी सोचा है कि छींक रोकी तो क्या होगा? और क्या आप जानते हैं भारत में सबसे पहले मोटर कार कौन खरीदा था? ऐसा ही इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना। नंबर 1, कुछ लोग वेट बढ़ने से परेशान होते हैं, लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा, एक जीव ऐसा भी है जिसका वजन रोज 2-4 किलो नहीं बल्कि 90 किलो बढ़ जाता है। जी हाँ, वो है ब्लू व्हेल का बच्चा। पहले साल में हर रोज 90 किलो उसका वजन बढ़ता है और एक एडल्ट ब्लू व्हेल का वजन 1 लाख केजी तक का हो सकता है। नंबर 2, सर्दी जुकाम होने पर हमें जोरदार छींकें आनी शुरू हो जाती है, लेकिन यह जरूरी नहीं है कि हमें कफ होने पर भी छींक शुरू हो। छींक शरीर में प्रवेश करने वाले संक्रमण से बचने का एक प्राकृतिक तरीका भी है। जब हम छींकते हैं तो हमारे शरीर में प्रवेश करने वाले हानिकारक बैक्टीरिया 160 किमी घंटा की गति से बाहर निकल जाते हैं। इस तरह हमें गंभीर संक्रमण से ही बचाती है। लेकिन कई बार हम छींक को बीच में रोक देते हैं। अगर आप भी ऐसा गलती करते हैं तो ऐसा ना करें, क्योंकि इसे रोकना अपनी जान को खतरे में डालने जैसा है। छींक को रोकने पर हमारे शरीर पर जो दबाव पड़ता है वह शरीर के दूसरे अंग जैसे कान, ब्रेन, गर्दन आदि पर असर पड़ता है। छींक के कारण नाक से 160 किमी घंटा की गति से हवा निकलता है और जब आप इसे रोक देते हैं तो यही दबाव शरीर के दूसरे अंगों की ओर चला जाता है। इसका असर आपके कानों पर भी पड़ सकता है, जिससे आपकी सुनने की शक्ति खत्म हो सकती है। छींक हानिकारक बैक्टीरिया को रोकने का काम करती है, लेकिन इसे रोकने पर रोगाणु शरीर के अंदर ही रह जाते हैं और बीमारी को न्योता देते हैं। नंबर 3, क्या आपको पता है कि भारत में सबसे पहले मोटर कार कौन खरीदा था? भारत में मोटर कार को 1897 में पहली बार कोलकाता के मिस्टर फोस्टर के मालिक क्रॉम्पटन ग्रीवेस ने खरीदी थी।